क्या आप बता सकते हो ये कौन सा बीच है जहाँ पर बंदे बंदियां शार्क्स और स्टिंगरे के साथ मजे ले रहे हैं? तो दरअसल ये है मालदीव आइलैंड का शार्क बीच, जहाँ पर आप इन शार्क के साथ फोटो खिंचवा सकते हो, वीडियो बना सकते हो और तो और इनके साथ तैर सकते हो। बट हमने तो सुना है कि शार्क बहुत खतरनाक होता है, तो ये क्या मौज मस्ती चल रही है? तो देखो ये जितने भी शार्क है वो सारे के सारे नर्स शार्क है, मतलब ये ऐसे शार्क है जिनको जरा भी खून खराबा पसंद नहीं होता। और रही बात स्टिंगरे की, तो ये तो अपने घर का ही है, मतलब जब तक आप इनको उंगली नहीं करोगे तब तक ये भी आपको उंगली नहीं करेंगे और आप इनके साथ ऐसे मजे ले सकते हो। वैसे आप कब जा रहे हो इस नजारे का मजा